Good evening. Good evening. Are you ready? Yes. Yes. चलो आज हम लोग जो पोएम पढ़ेंगे राइम्स है, उसका नाम है 1 2 बकल माई शू। कौन सा राइम्स है? मिस्ट्री स्टैंड अप। हाँ, कौन सा राइम्स है बोलो? 1 2 बकल माई शू। रेडी? चलो मैम बोलेगी, उसके बाद आप लोग बोलोगे। ओके चलो बोलो 1 2 बकल माई शू। 3 4 knock the door। 5 6 pick them sticks। 7 8 lay them straight। 9 10 a big fat hen। hen कैसे का आवाज निकालती है? कैसे आवाज निकालती है?